देखिए इलेक्शन जो होता है ना, चाहे किसी से भी मुकाबला उसको सीरियसली आपको लेना पड़ता है। यू टेक एवरी इलेक्शन सीरियसली, वेदर इट्स अ म्युनिसिपल इलेक्शन, पंचायत इलेक्शन, जिला परिषद, असेंबली, पार्लियामेंट, इलेक्शन इज इलेक्शन। You know, you don't have this comfort of even blinking. So you'll have to take your every opponent, whether it is X, Y, Z, whatever it is. And then the work hard, which we have done and which has always helped us in winning this seat. And hopefully around this time also, I'm sure that with the blessings of people and faith in Almighty Allah, we'll be successful and we'll win with the same majority. Any message for Prime Minister Modi? Any message for Prime Minister Modi? The message would be, people would be people who do not agree with the BJP's ideology, people who do not agree with the venomous statements that the Prime Minister has given about one particular minority community, and non-performance of his government. And please understand that, please understand one important thing. What Mr. Modi had done with Agniveer, he is now going to go ahead and do it if he comes back in power with BSF, with CRPF, with Railway Protection Force and SSP. 4 years of service, you're out. Because if this can, because if he has done this for the army, he will definitely do it for CRPF, SSB, BSF, and all you know, paramilitary forces, and along with RPF. So this people must understand, it is not, it has not come out. It will come out very soon. आपको क्या लगता है कि माधवी लता कितना बड़ा कॉम्पिटिटर है इस बार? क्या है, किन मुद्दों पर लोगों को निकलकर वोट करना चाहिए? काफी कुछ हमने देखा, काफी आरोप प्रत्यारोप लगते रहे, काफी क्रिमिनल भी हुआ है। नहीं, सबसे अहम बात यह है कि अगर आपको भारत की जमहूरियत में, लोकतंत्र में भरोसा है और आप भारत से मोहब्बत करते हैं और आप भारत को ताकतवर रूप में देखना चाहते हैं, आप भारत को ऐसा मुल्क देखना चाहते हैं जहां पर गरीबों की, मजलूमों की आवाज सुनी जाए और गरीबों के से इंसाफ हो, नौजवानों को रोजगार मिले, आप सब लोग, आपके दिलों में एक सेफ्टी का एहसास पैदा हो जाए, तो अपने वोट का इस्तेमाल करें। I am the face of Indian nationalism. Sir, five national issues you are seeking vote for today. I have already said it, but I don't want to get into this trap of appealing for vote on the day of polling when the campaigning. What are your five national issues, no, sir? No, there are many issues. See, what I feel, people of India should understand, especially the youth. The Narendra Modi government has done what they have done with the Indian Army recruitment with Agniveer. They will definitely, if Mr. Modi comes back in power, he will include, he will replicate the same scheme for CRPF, SSB, Railway Protection Force, BSF. Because if that is done for the army, which goes and stands at the borders and protects the country and us and the Indian citizens, he will definitely do this because 4 years service, you are out. So the same argument will be given. Secret alliance. So see, if this can be done for the army, why won't this government do it, which we don't want? Now can you imagine at the age of 22, 23? The youth is unemployed after having done 4 years. But they get benefits after 4 years. What benefit? There is no benefit. There is no pension, no medical, no education, nothing is there. So this is what I'm appealing to the youth of India. Please understand this. अभी उसको हिंदी में बोल देता हूँ कि मैं ये बताना चाह रहा हूँ इस मुल्क के युवाओं को, जो इस देश की आबादी का 50% हिस्सा है, जो हमारे देश का मुस्तकबिल है,
और जिनके कंधों पर इस देश को चलाने की जिम्मेदारी आएगी। मोदी सरकार ने जब अग्निवीर की स्कीम आर्मी में ला ली और चार साल के बाद आपको निकल जाना पड़ता है, वैसा ही ये करेंगे सीआरपीएफ में, बीएसएफ में, आरपीएफ में, एसएसबी में। तो ये आपको समझने की जरूरत है और वही आर्गुमेंट देंगे, आपके हाथ में 20 लाख आ जाएंगे, आप वो कर लीजिए। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है। रेलवेज में भी करेंगे नहीं करेंगे, और आरपीएफ में तो करेंगे। सो व्हाट्स योर टेक ऑन द इंडिया ब्लॉक अलायंस? I am not part of it, so I cannot comment on it. लेकिन आप समर्थन कर रहे हैं, उनके लिए इशारा किया है आपने। अच्छा जी, आपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रिटायर किया जाएगा, उनकी जगह अमित शाह प्रधानमंत्री बनेंगे, आम आदमी पार्टी का आरोप है, इसके ऊपर आप कुछ रिएक्ट करना चाहेंगे? नहीं मालूम मैं कैसा रिएक्ट करूंगा उस पर, वो तो एक पार्टी का है। बट जब उनकी पार्टी ने खुद ये कहा था कि मार्गदर्शक मंडल में चले जाएंगे, अब नहीं मालूम नरेंद्र मोदी जीतेंगे या नहीं जीतेंगे। जीतेंगे या नहीं जीतने पर भी वो मार्गदर्शक मंडल में जाएंगे नहीं मालूम। तो ये तो उन्हें तो अपने पार्टी के लीडर्स को किया है, बट ये उनकी पार्टी का फैसला है, मैं उस पर तबसरा नहीं करूंगा। मोटे को पतले को वोट करो, क्या इशारा है? क्या ये सीक्रेट आपके साथ जो कांग्रेस के साथ साझेदारी हो रही है, क्या हो रहा है? आपने आखिरी दिन आप लोग देखिए, ये कोई क्या बोलना चाहिए कि इस तरह का रिमार्क नहीं है ये। नहीं आप सुन तो लीजिए, हम ये कह रहे हैं कि मोटे को वोट दीजिए, दुबले को वोट दीजिए, हम ये कह रहे हैं कि जिसके बाल सफेद हैं उनको वोट दीजिए। इसमें बुरी बात क्या है? बीजेपी वाले इतने नाराज क्यों हो गए उस पर? नहीं, बीजेपी वाले तो क्या बोलते हैं, ट्रॉल करना शुरू कर दिए ओएसीएस। अरे भाई सब चीज है ना भाई, आप अपने लीडर को बोलते 56 इंच का, हम बोल रहे मोटा है, मोटे को कामयाब करो, हम बोल रहे दुबले को कामयाब करो, जिसके बाल सफेद है उनको कामयाब करो। तो इसमें बुरी बात कॉन्स्टिट्यूएंसी में उनका नाम भरे पॉसिबल है 400 पार। देखिए 400 पार का जो नारा मोदी ने दिया, भारत के दलित और जो संविधान से मोहब्बत करते हुए समझ गए कि ये 400 पार का मतलब ये है कि बाबा साहब अम्बेडकर का संविधान गया, आरक्षण गया या बेसिक स्ट्रक्चर चला जाएगा, आर्टिकल 29-30 गायब, तो ये मैसेज जा चुका है। स्टिल मोदी इज कंसिडर्ड द मोस्ट पॉपुलर लीडर इन मल्टीपल सर्वेज इन द कंट्री। वेल सर, तेलंगाना में चुनाव खत्म हो गए हैं, आप अलग अलग खत्म कहाँ हुए? अरे तेलंगाना में कहाँ खत्म हुए भाई, क्या बोल रहे? 6 बजे तक वोट डालना है आप लोगों को, 7 बजे तक चुनाव प्रचार के लिए अलग अलग राज्यों में 6 PM। तो 6 बजे तक जाइए भाई, वोट डालिए, ऐसा कैसा होगा? वोट प्रचार करने अलग अलग राज्यों में भी जाएंगे। हाँ जाएंगे सर, इट्स योर बर्थडे टुडे। नो, आई हैव नेवर सेलिब्रेटेड माय बर्थडे। इज इट योर बर्थडे टुडे? नो, आई हैव नेवर सेलिब्रेटेड माय बर्थडे। अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम हैप्पी दैट यू नो अल्लाह सुभाना व तआला एंड माय मदर गेव बर्थ टू मी एंड आई वाज बोर्न टू दिस टू You know, my parents, my late father, my mother, you know, I'm extremely grateful to them. Whatever I am in this world is because of their blessings, because of their teachings. There's a poster that says, give a vote to OEC on his birthday today. No, not at all. You have to vote not for an individual. See, the whole understanding of you and the message of anyone going on to vote is forget about individuals. Forget about all this cult following. The country is bigger than any individual. Don't vote for an individual. Vote for the country. Vote for a party. How are you celebrating your birthday today? No, Nabila, understand. I have never celebrated my birthday. Okay. I have never. It's a special day today. No, normal day. What is that? It's a special day because it is a day of democracy. It is a day of people to come out and show their like and dislike in the form of voting. In that way, it is very special. Asir ji, आज तेलंगाना के चुनाव के दिन कितना अहम हो जाता है जब हम देखते हैं कि दो बड़ी पार्टियां देश की, उनके बीच में टक्कर दिख रही है। रीजनल पार्टीज बीआरएस कहीं ना कहीं पीछे हो गया है, आप सिर्फ एक ही जगह से लड़ रहे हैं, कैसा इसको कैसे समझे आप? आप एक तो लड़े हैं, मगर हर एक की जबान हमारे पे इस्तेमाल हो रही है, हर एक की दांत में हम आ चुके हैं, तो एक लड़ जरूर रहे हैं।
पर जो भी आ रहा है हमको ही बोल रहा है ना। रीजनल पार्टी नहीं, अब नहीं देखिए मैडम, अब आप उसमें मत लिख जाइए मैडम, मैं उस पर इंतजार नहीं करने वाला हूँ। आप कहाँ ले जा रहे हो जवाब? What's your response to people who say there's no alternative to Modi? हाँ, no. See, that is what I'm saying. This country had given opportunity to Pandit Nehru. After Nehru, who the country progressed. Then you had Lal Bahadur Shastri. Then you had Indira Gandhi. Country said who? The country progressed. So this country is bigger than all the politicians. Politicians will come and serve this country. They will leave this world, but this country will remain, and will have to. When it remains, it has to remain as a strong country. So, if anyone is saying that X individual, oh, Modi is the country. No, Modi is not the country. Indira Gandhi was not the country. Nehru was not the country. This country had given them the opportunity to serve the people of India. That in itself is a huge honor. So it is wrong to claim, oh, OVC is bigger than this or expo. No, we are not. We are all servants of this country, servants of the people. We are serving to ensure that democracy gets strengthened more. इस बार जो है क्या कह सकते हैं कि ये चुनाव आपके लिए काफी महत्वपूर्ण और मेहनत वाला भी रहा, क्योंकि ऑपोजिशन स्ट्रांग दिख रहा है। अरे हर इलेक्शन में मेहनत करना पड़ता है, लेकिन ये बार ज्यादा चल रही है। ये बार से क्या मतलब, ये बार देखिए, मैं 94 का जब इलेक्शन लड़ा था उस वक्त मेरी सेकेंड लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूंसी थी उस वक्त के आंध्र प्रदेश में, और फिफ्थ लार्जेस्ट थी कंट्री में। मैं अकेला एमएलए था, मेरे पार्टी से मैं ही जीता था। उसके बाद 96 का पार्लियामेंट इलेक्शन हुआ, एक एमएलए से हम पार्लियामेंट इलेक्शन जीते और वेंकैया नायडू साहब को हराए। 98 में पार्लियामेंट इलेक्शन हुआ, मैं अकेला एमएलए था पार्टी से, हम लोग जीते अल्हम्दुलिल्लाह। 99 में फिर पार्लियामेंट इलेक्शन हुआ, फिर हमारी पार्टी जीती। फिर 2004 में मैं कैंडिडेट बना, 2009 में बना। तो हर इलेक्शन इलेक्शन होता है, कोई इलेक्शन आसान नहीं होता है। तो अगर ये बोलना कि ये वो भाई आपका वो ये इलेक्शन है वैसा है, तो इलेक्शन है, चाहे किसी का भी इलेक्शन हो, सबको मेहनत करना पड़ता है। और कितने 17 लाख के करीब वोटर्स हैं, उसमें से आप कोशिश करना पड़ता है कि आप मैसेज जाए, उनको दिए, बात करें। और हमारा काम है ना, 5 साल से कोविड में कोई नजर नहीं आया, अच्छे बुरे वक्त में कोई नजर नहीं आया, तो हमारा काम है। और हमको अल्लाह की जात पे पूरा कामिल यकीन है, अवाम पे यकीन है, और इंशाल्लाह हम लोग पहले से ज्यादा भारी अक्सरियत से कामयाब होंगे।